हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवा। आज हम अपने किचन में बना रहे हैं आलू की बहुत ही मजेदार, बहुत ही यम्मी टिक्की। इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है इमली की चटनी, जिसे आप मेरे बोलो के प्रोफाइल पर देख सकते हैं। और जरूरत पड़ेगी हमें बॉइल्ड आलू की। ये है नमक, थोड़ा सा नमक मैंने लिया है, हाफ टी स्पून, और ये है अरारोट, ये 1 टीस्पून मैंने लिया है। इनको दोनों को हम इसमें आलू में मिक्स कर देंगे। हाथों पर हल्का सा ऑयल लगाकर इसको टिक्की की शेप दे दें। तवे पर थोड़ा ऑयल डालें और दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक सेक लें। लो मीडियम फ्लेम पर इसको सेक लें गोल्डन ब्राउन होने तक। बहुत ही बढ़िया हमारी टिक्की सिक्के तैयार हुई है। सबसे पहले हम डालेंगे फेटा हुआ दही, और अब डालेंगे बहुत ही यम्मी रेड इमली की चटनी। ग्रीन चटनी भी डाल दें ऊपर से। भुना धनिया, भुना जीरा ऊपर से 1 पिंच स्प्रिंकल कर दें। रेड चिली पाउडर भी ऊपर से स्प्रिंकल करें और डाल दें काला नमक। मेरी वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।